لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك رکن ہے پھر حج ہر صاحب استطاعت پر فرض ہے. پہلے میں اس کی وضاحت کر دوں کہ استطاعت سے کیا مراد ہے. صاحب استطاعت وہ شخص ہے جس کے پاس اپنی حاجت سے زیادہ مال ہو, یعنی اس کے رہنے کے لیے مکان, لباس اور گھر کے اسباب کے علاوہ اتنا مال ہو کہ سواری پر مکہ مکرمہ جائے اور گھر واپس آ سکے. اگر وہ مقروض ہے, اسے کسی کا قرض دینا ہے, تو پہلے اس سرمایے میں سے وہ قرض تفریق کیا جائے گا. اس کے بعد اگر اتنا سرمایہ بچتا ہے کہ اس کے سفر حج کے اخراجات پورے ہو سکیں اور واپس آنے تک اس کے اہل و عیال کے لیے بھی خرچ موجود ہو, تو ایسا شخص صاحب استطاعت ہے. عام طور پر یہ بات بہت مشہور ہے کہ اگر گھر میں غیر شادی شدہ جوان بچی یا بچیاں موجود ہوں تو ایسے آدمی پر حج فرض نہیں جب تک کہ ان کی شادیاں نہ ہو جائیں. یہ بات بالکل غلط ہے. اور یہ بھی غلط ہے کہ حج پر جانے سے پہلے لڑکی کے جہیز کے لیے سرمایہ الگ کر کے جائے, ایسی کوئی بات بھی نہیں. اس لیے کہ جہیز شرن ضروری ہی نہیں. اوپر بتائے گئے حساب سے اگر وہ صاحب استطاعت ہے تو اس پر حج فرض ہے. اب اس میں تاخیر کرنے والا گناہگار ہے. ایک اور ضروری بات, اگر عورت کے پاس اپنی آمدنی یا سرمایہ نہ ہو تو صاحب استطاعت نہیں. یا پھر یہ کہ مرد حج پر جائے اور اس کے پاس اتنا سرمایہ ہو کہ اپنی بیوی بچوں کو بھی ساتھ لے جا سکتا ہے تو ضرور لے کر جائے. تاہم مرد کو یہ جائز نہیں کہ اپنے حج میں اس لیے تاخیر کرے کہ بیوی کو ساتھ لے جانے کے لیے سرمایہ جمع کرنا ہے. اسی طرح اگر عورت کے پاس اتنا زیور ہے کہ وہ اسے بیچ کر اپنے خاوند کے ساتھ حج پر جا سکتی ہے یا اپنے خاوند کے اخراجات بھی ادا کر سکتی ہے, تو ایسی عورت پر حج فرض ہے. حدیث شریف کی مشہور کتاب مسند احمد میں ہے کہ فریضہ حج کی ادائیگی میں جلدی کرو, کسی کو بات کی کیا خبر, کوئی مرض پیش آ جائے یا کوئی اور مسئلہ پیش آ جائے. بعض لوگوں میں یہ بات بھی مشہور ہے کہ جس نے عمرہ کر لیا اس پر حج فرض ہو گیا, ایسی کوئی بات نہیں. عورت تنہا حج پر نہیں جا سکتی, اس کے ساتھ خاوند یا کسی محرم مثلا باپ, بیٹا, بھائی, چچا یا ماموں وغیرہ کا ہونا شرط ہے. حج کی فرضیت اور اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے اللہ تعالی کا ارشاد ہے, وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. اور لوگوں کے ذمہ ہے کہ جو استطاعت رکھے وہ اللہ ہی کے لیے بیت اللہ کا حج کرے, اور جس نے انکار کیا بس اللہ جہاں والوں سے بے پرواہ ہے. یہ بھی سن لیں, حج زندگی میں ایک بار ہی فرض ہے. حج کرنے والے کو کیا درجہ ملے گا اس بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, جس نے اللہ تعالی کے لیے حج کیا اس میں کوئی فوش بات یا برائی کا کام نہ کیا تو وہ اس دن کی طرح واپس لوٹے گا جس دن اس کی ماں نے اسے جنا تھا, یعنی اس کے تمام گناہ جھڑ جائیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی ارشاد ہے کہ ایک عمرہ دوسرے عمرے تک درمیان کے گناہوں کے لیے کفارہ ہے, اور حج مبرور یعنی اطاعت اور فرما برداری اور نیکیوں سے بھرپور حج کی جزا جنت ہے. آپ لوگ جو آج یہاں جمع ہوئے ہیں ارکان حج اور مسائل حج سیکھنے کے لیے جمع ہوئے ہیں, اس کا بھی آپ کو بہت اجر ملے گا, اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے صحابہ رضی اللہ عنہم سے فرمایا تھا, اے لوگو مجھ سے احکام حج سیکھ لو, ہو سکتا ہے میں اس حج کے بعد حج نہ کر سکوں. یہ بھی سن لیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, اللہ پاک ہے اور پاک مال ہی قبول کرتا ہے. مطلب یہ کہ حج کا سفر پاک مال سے کیا جائے, ناجائز آمدنی, رشوت, سود اور دیگر حرام ذرائع سے کمائی ہوئی دولت سے اگر حج کیا تو اللہ تعالیٰ اس حج کو قبول نہیں کرے گا. حج تین قسم کا ہے, حج افراد, حج قران, حج تمتع.
ان تینوں اقسام کی وضاحت سے پہلے یہ بھی سمجھ لیں کہ میقات کیا ہے، کیونکہ ان کی وضاحت کے دوران میقات کا لفظ آئے گا۔ میقات کی دو قسمیں ہیں، میقات زمانی، میقات مکانی۔ میقات زمانی کا مطلب ہے حج کا وہ زمانہ جس میں احرام باندھا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، الحج اشہر معلومات، حج کے مہینے مقرر ہیں۔ حدیث شریف میں ہے حج کے تین مہینے ہیں، شوال، ذیقعد اور ذوالحج۔ مطلب یہ کہ حج کا احرام باندھنے کے یہی مہینے ہیں۔ اب رہا میقات مکانی، تو اس کا مطلب ہے وہ مقامات جہاں سے احرام باندھا جاتا ہے، یعنی حج یا عمرہ ادا کرنے والا شخص بغیر احرام ان مقامات سے نہ گزرے۔ وہ مقامات یہ ہے، ذوالحلیفہ، یہ مقام اہل مدینہ کے لیے ہے، مدینے سے تقریباً 6-7 میل کے فاصلے پر ہے اور آج کل بیر علی کے نام سے مشہور ہے۔ اہل مدینہ کے لیے اور جو بھی ذوالحلیفہ سے گزرے اس کے لیے یہ مقام میقات ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم نے اسی جگہ سے احرام باندھا تھا۔ ذات العرق، یہ اہل عراق کے لیے ہے، عراق اور ایران کے لوگوں اور اس جگہ سے گزرنے والے تمام لوگوں کے لیے یہ میقات ہے۔ جحفہ، یہ اہل شام کے لیے ہے، یہ عہد نبوی میں یہودیوں کی ایک بستی تھی جو ویران ہو گئی تھی۔ جو لوگ مصر، شام اور مغربی ممالک سے حج و عمرہ کرنے کے لیے آتے ہیں وہ یہاں سے احرام باندھتے ہیں۔ قرن المنازل، یہ اہل نجد کے لیے ہے، آج کل یہ بستی السیل کے نام سے مشہور ہے۔ یلملم، یہ اہل یمن کے لیے ہے، آج کل اس کا نام السعادیہ ہے۔ پاکستان، بنگلہ دیش، چین اور ہندوستان وغیرہ کے لوگ یا جو بھی یہاں سے گزرے سب اس جگہ سے احرام باندھتے ہیں۔ جو لوگ ہوائی جہاز سے جاتے ہیں وہ جہاز پر سوار ہونے سے قبل ہی احرام کا لباس پہن لیں گے، لیکن احرام کی نیت اور تلبیہ کے الفاظ میقات پہنچنے پر ہی شروع کریں گے۔ یہ مسئلہ بھی سن لیں، ان مقامات پر یا ان سے اندر رہنے والے لوگ اپنی اپنی رہائش گاہ ہی سے احرام باندھتے ہیں۔ مثلا جو لوگ مکے میں رہتے ہیں، چاہے مستقل رہتے ہیں یا عارضی، وہ وہیں سے حج کا احرام باندھیں گے۔ حج کے 4 ارکان ہیں، اگر ان میں سے ایک بھی رکن ادا ہونے سے رہ گیا تو حج نہیں ہوگا۔ پہلا رکن احرام باندھنا، دوسرا وقوف عرفہ، تیسرا طواف زیارہ اور چوتھا رکن حج کی سعی ہے۔ حج کے کچھ واجبات ہیں، ان میں سے کسی واجب کی چھوٹ جانے پر دم یعنی قربانی لازم آئے گی۔ حج کے واجبات کی تفصیل یہ ہے، میقات سے احرام باندھنا، غروب آفتاب تک عرفات میں وقوف کرنا، سورج طلوع ہونے سے پہلے تک رات مزدلفہ میں گزارنا، ایام تشریق کی راتیں منا میں گزارنا، جمرات کو کنکریاں مارنا، جمرہ عقبہ کی رمی کے بعد حجامت بنوانا، طواف وداع کرنا۔ جس طرح نماز سے پہلے تکبیر تحریمہ کہہ کر انسان نماز میں داخل ہوتا ہے، اسی طرح حج یا عمرہ کرنے والا احرام کی حالت اختیار کر کے حج یا عمرے میں داخل ہو جاتا ہے۔ احرام کا طریقہ سن لیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق غسل کریں، تیل کنگھی کر لیں، خوشبو لگا لیں، خواتین خوشبو نہیں لگا سکتی۔ احرام باندھنے والے کے لیے مستحب ہے کہ اپنی مونچھیں، ناخن، زیر ناف اور بغل کے بال تراش لیں اور اس طرح کی جو بھی ضرورت ہو پوری کر لیں، تاکہ احرام باندھنے کے بعد حالت احرام میں اس کی ضرورت نہ پڑے، تاہم داڑھی نہ مڑوائے، کیونکہ داڑھی کا مڑوانا یا کتروانا کسی وقت بھی جائز نہیں۔ جو خواتین حالت حیض یا نفاس میں ہوں وہ بھی غسل کر کے حالت احرام اختیار کریں گی، احرام کی الگ سے کوئی نماز نہیں۔ سنت کے مطابق طریقہ یہ ہے کہ کسی فرض نماز کے بعد احرام باندھیں، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذوالحلیفہ میں ظہر کی نماز ادا کی، سواری پر سوار ہوئے تو تلبیہ کہا۔ عربی میں احرام کے معنی ہے بے حرمتی نہ کرنا یا اپنے اوپر کسی چیز کا حرام کر لینا۔ بس احرام کے شرعی معنی یہ ہوئے کہ کچھ چیزیں جو احرام سے پہلے حلال تھیں احرام کے بعد جائز نہیں رہیں گی، مثلا سلے ہوئے کپڑے پہننا، خوشبو لگانا، ناخن کاٹنا، سر ڈھانپنا،
حجامت بنوانا، شکار کھیلنا، وظیفہ زوجیت ادا کرنا وغیرہ پہلے جائز تھا۔ نیت اور تلبیہ کے ساتھ احرام باندھ لینے کے بعد ان چیزوں کو اپنے اوپر لازمی طور پر حرام کر لینا، یہ ہے احرام باندھنے کا مطلب۔ عام طور پر احرام ان دو انسلی چادروں کو کہا جاتا ہے جو حاجی احرام کی حالت میں استعمال کرتا ہے، لیکن خیال رہے یہ دو چادریں بذات خود احرام نہیں ہیں بلکہ یہ احرام کی چادر ہے۔ اگر کسی وجہ سے ایک یا دونوں چادریں ناپاک ہو جائیں تو انہیں اتار کر دھویا جا سکتا ہے۔ بعض لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ ایک بار احرام باندھ لیا تو اب اسے کھول نہیں سکتے، یہ غلطی ہے۔ یہ چادر اتار دینے یا بدل دینے سے آدمی احرام سے نکل نہیں جائے گا۔ آپ عمرہ یا حج کے احرام سے اسی وقت نکل سکتے ہیں جب عمرہ یا حج کے سارے ارکان ادا کر کے حجامت بنوا لیں گے۔ احرام کی ایک چادر تہبند کی طرح نیچے باندھتے ہیں، دوسری اوپر اوڑھتے ہیں، سر اور منہ کھلا رکھتے ہیں۔ مردوں کی طرح عورت کے لیے احرام کا کوئی مخصوص لباس نہیں ہے، عورت روز مرہ کے سلے ہوئے کپڑے ہی پہنے رہے گی چاہے وہ رنگین ہی کیوں نہ ہو۔ اسی طرح اس کے لیے پردہ بھی ضروری ہے۔ البتہ حالت احرام میں جب تک مردوں کا سامنا نہ ہو وہ چہرے پر نقاب نہ ڈالے۔ مردوں کے سامنے آنے پر اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ چہرہ ڈھانک لے۔ مرد تلبیہ بلند آواز سے اور عورت بہت آہستہ آواز سے کہے۔ احرام کی نیت دل میں تو کی ہوئی ہے لیکن اس کے لیے زبان سے الفاظ ادا کرنا بھی ضروری ہے۔ حج اور عمرہ یہ واحد عبادت ہے جس کے لیے نیت کے الفاظ زبان سے ادا کرنا ضروری ہے، چنانچہ عمرے کا احرام باندھتے وقت کہا جائے گا لبیک عمرہ یا اللہم لبیک عمرہ، اور حج کی نیت ہے تو یہ الفاظ زبان سے ادا کریں لبیک حجا یا اللہم لبیک حجا۔ مرد اور عورت دونوں کے لیے نیت کے الفاظ یہی ہیں۔ اگر حج اور عمرے کا اکٹھا احرام ہے تو کہیں گے لبیک عمرۃ وحجا یا اللہم لبیک حجۃ وعمرہ۔ خیال رہے حاجی خانہ کعبہ میں پہنچ کر سب سے پہلے طواف کرے گا، طواف شروع کرنے سے پہلے حاجی لبیک کہنا بند کر دے۔ پہلے حجر اسود کے سامنے آئے، اس کو بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر بوسہ دے۔ بوسہ دینا مشکل ہو تو داہنے ہاتھ یا چھڑی سے اسے چھوئے، پھر اپنی چھڑی یا ہاتھ کو بوسہ دے۔ اس طرح بھی مشکل ہو تو بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر اشارہ ہی کر لے، لیکن جس چیز سے اشارہ کرے اسے بوسہ نہ دے، اور بیت اللہ کو طواف کی حالت میں اپنی بائیں جانب رکھے اور پھر سات چکر طواف کے پورے کرے۔ پہلے تین چکروں میں رمل کرے، بقیہ چار چکروں میں معمول کی رفتار سے چلے گا۔ ہر چکر حجر اسود کے سامنے سے شروع کر کے اسی پر ختم کرے گا۔ طواف کے دوران حجر اسود سے پہلے رکن یمانی آتا ہے، جب رکن یمانی کے سامنے آئے تو اپنے دائیں ہاتھ سے اسے چھوئے لیکن اسے بوسہ نہ دے اور نہ ہاتھ کو بوسہ دے۔ اگر رکن یمانی کو چھونا ممکن نہ ہو تو چھوڑ کر طواف کرتا رہے، رکن یمانی کی طرف نہ اشارہ کرے نہ اس کے سامنے آ کر اللہ اکبر کہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان آتے تو یہ دعا پڑھتے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اے ہمارے رب، ہمیں دنیا و آخرت میں بھلائی عطا کر اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا۔ علاوہ ازیں اس پورے طواف میں استباء کرے گا، استباء صرف اس پہلے طواف ہی میں کرے گا، بعد کے کسی طواف میں ایسا نہیں کرے گا۔ استباء اور رمل مردوں کے لیے خاص ہے، عورتوں کے لیے نہیں ہے۔
अगर तवाफ के चक्करों में शक पड़ जाए, मसलन तीन किए हैं या चार, तो इनको तीन ही समझे और उसके मुताबिक बाकी चक्कर पूरे करें। तवाफ से फारिग हो जाए तो मकाम इब्राहिम के पीछे या जहां जगह मिले दो रकात नमाज अदा करें। यहां आप रमल और इस्तिवा का मतलब समझ लें। रमल का मतलब है छोटे छोटे कदम उठाकर तेज तेज अकड़ते हुए चलना, और इस्तिवा का मतलब है दायां कंधा खुला रखना और एहराम की चादर को बगल के नीचे से निकाल कर दूसरे कंधे पर डाल लेना। अब मैं हज की अकसाम बयान किए देता हूँ। हज तीन किस्म का होता है, हज इफराद, हज किरान और हज तमत्तु। इनकी तफसील सुन लें। हज इफराद, इफराद का मतलब है अकेला। इसका शरी मानी है हज करने वाला सिर्फ हज ही की नियत करके मीकात से एहराम बांधे, इसमें उम्रा शामिल नहीं होता। हज का एहराम बांधकर एक बार यूं कहे, अल्लाहुम्मा लब्बैक बिल हज, ए अल्लाह मैं हज के लिए हाजिर हूँ। फिर मक्का मुकर्रमा पहुंचकर बैतुल्ला का तवाफ यानी तवाफ कुदूम करे, हालत एहराम खत्म ना करे। 8 जुलहजा को हज की अदायगी के लिए मीना की जानिब रवाना हो जाए। इसमें जरूरी बात यह है कि हज इफराद करने वाला शख्स अगर तवाफ कुदूम के बाद सफा और मरवा की सही भी करे तो 10 जुलहज को उसे सही नहीं करना पड़ेगी। उस रोज रश बहुत होता है, इस तरह उसे सहूलत होगी। दूसरे ये कि हज इफराद करने वाले पर कुर्बानी फर्ज नहीं है। हाँ, सवाब की नियत से करे तो बेहतर है। हज की दूसरी किस्म है हज किरान। किरान के मानी है मिलाना, मतलब ये कि कोई हज और उमरा दोनों की नियत करके हज के महीनों में मीकात से एहराम बांध ले, एक मर्तबा कहे, अल्लाहुम्मा लब्बैक बिल हज वल उमरा। हज किरान करने वाला शख्स उमरा अदा करके न हजामत बनवाएगा और न एहराम खोलेगा, बल्कि इसी हालत एहराम में 8 जिलहज को हज के मनासिक अदा करने के लिए मिना के मैदान में पहुंच जाएगा। वाजे रहे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज किरान ही किया था। हज किरान करने वाला अपने साथ हज की कुर्बानी लेकर जाएगा। हज किरान करने वाले पर एक ही सही है, अगर वो तवाफ उमरा करने के बाद सही करके फारिग हो जाए तो 10 जिलहज को सही नहीं करेगा, इसके जिम्मे कुर्बानी वाजिब है। अब सुनिए हज तमत्तो के बारे में। तमत्तो का मतलब है फायदा उठाना। वजाहत यह है कि हाजी हज के महीनों में उम्रे की नियत से एहराम बांधे और कहे, अल्लाहुम्मा लब्बैक बिल उम्रा, ए अल्लाह मैं उम्रे के लिए हाजिर हूँ। फिर उम्रे से फारिग होकर हजामत बनवाए और एहराम खोल दे। अब इसके लिए वो सब चीजें हलाल हैं जो एहराम की वजह से हराम हो गई थी, अलबत्ता दोबारा एहराम बांधने पर फिर हराम हो जाएंगी। फिर 8 जिलहज को हज की अदायगी के लिए अपनी रिहाइशगाह से दोबारा एहराम बांधे और एक मर्तबा कहे, अल्लाहुम्मा लब्बैक बिल हज, और मीना पहुंच जाए। जब कोई शख्स हज इफराद या हज किरान करे तो बैतुल्लाह में जाते ही जो पहला तवाफ करेगा वो तवाफ कुदूम कहलाता है। वाज़े रहे कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज किरान किया था, इसलिए आपका पहला तवाफ तवाफ कुदूम था। अगर कोई शख्स ऐसे वक्त मक्का मुकर्रमा पहुंचे कि तवाफ कुदूम करने की वजह से वुकूफ़ अराफात फौत हो जाने का अंदेशा हो तो उसे तवाफ कुदूम किए बगैर अराफात पहुंच जाना चाहिए। उस पर कोई कुर्बानी यानी दम लाजिम नहीं आएगा। वुकूफ़ अराफात का मतलब है अराफात में ठहरना। 9 जुलहज को जवाले आफ्ताब से गुरूब आफ्ताब तक मैदान अराफात के किसी हिस्से में क्याम करना वुकूफ़ अराफात कहलाता है। यही वुकूफ हज का सबसे बड़ा रुकन है, इसके बगैर हज नहीं होता। 9 जुलहज को तुलुए आफ्ताब के बाद अराफात की तरफ रवाना होते हैं। तुलुए आफ्ताब से पहले अराफात की तरफ रवाना होना सुन्नत के खिलाफ है। वुकूफ़ अराफात में सिर्फ एक चीज वाजिब है और वो ये कि जो शख्स जवाले आफ्ताब के बाद और गुरूब आफ्ताब से पहले तक वुकूफ करे उसके लिए गुरूब आफ्ताब तक रहना वाजिब है, यानी गुरूब आफ्ताब हाजी के वहां होते हुए हो जाए।
लेकिन जो शख्स 9 ज़ुलहज को दिन में हाजिर न हो सके और 10वीं की रात में आकर वुकूफ करे तो थोड़े से वक्त तक ठहरे रहने से ये वाजिब अदा हो जाएगा। मैदान अरफात के एक तरफ मस्जिद नमेरा है, इसका कुछ हिस्सा मैदान अरफात में और कुछ मैदान से बाहर है, इसलिए हुज्जाज को चाहिए कि वो मस्जिद के बजाय मैदान में ठहरे वरना हज जाया हो जाएगा। बेहतर ये है कि जवाल शम्स तक मकाम नमेरा में ठहरे। जवाल के बाद इमाम खुतबा देगा और अव्वल वक्त में जुहर और असर की नमाज पढ़ाएगा। ये नमाज कस्र यानी दोगाना होगी और जमा करके पढ़ी जाएगी, यानी जोहर के वक्त 2 रकात जोहर की और 2 रकात असर की। इसके बाद लोग मैदान में फैल जाएं और कसरत से अल्लाह का जिक्र करें और खूब दुआएं मांगें। सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अराफा के अलावा कोई दिन ऐसा नहीं कि जिसमें अल्लाह ताला कसरत से बंदों को जहन्नम की आग से आजाद करता हो। अल्लाह इस रोज अपने बंदों के बहुत करीब होता है और फरिश्तों के सामने इन हाजियों की वजह से फख्र करता है। मैदान अराफात में किबला रुख होकर हाथ उठाकर दुआएं करनी चाहिए। थक जाने की सूरत में लेट सकते हैं, सोने से गुरेज करें। अगरचे सो जाने से कुछ हर्ज नहीं होगा लेकिन वक्त बहुत कीमती है, ये मकाम और मौके बार बार मुयसर नहीं आते। सूरज गुरूब होने के बाद अराफात से मुजदलिफा की तरफ रवाना होना है। याद रहे, सूरज गुरूब होने से पहले हरगिज रवाना ना हो, तलबिया पढ़ते रहे। मुजदलिफा पहुंचकर जहां जगह मिले क़याम करें। सबसे पहले अजान और इकामत कहकर मगरब की नमाज अदा की जाए, फिर उसके बाद साथ ही दोबारा सिर्फ इकामत कहकर ईशा की कसर नमाज अदा की जाए। इसके बाद सो जाए। मुज़दलिफा में सुबह फजर की नमाज अदा करें, दुआ करें, जिक्र अज़कार करें। फिर जब सुबह खूब रोशन हो जाए तो सूरज निकलने से पहले पहले वहां से रवाना हो जाए। अलबत्ता औरतें और बच्चे हुजूम की वजह से आधी रात के वक्त रवाना हो जाएं तो उनके लिए जायज है। कमजोर बूढ़े और बीमार भी इस सहूलत से फायदा उठा सकते हैं। 10 ज़ुलहज को हाजी के जिम्मे 4 आमाल होते हैं, जमरा कुबरा को कंकरियां मारना, कारिन और मुतमत्ते का कुर्बानी करना, सर के बाल मुंडवाना या कटवाना और बैतुल्लाह का तवाफ करना। जमरात को जो कंकरियां मारी जाती हैं वो मुजदलिफा से उठाना जरूरी नहीं, जहां से चाहे उठा ले। अलबत्ता जमरात को मारी हुई कंकरियां न उठाएं। कंकरियां चने से कदरे बड़ी हो। मुजदलिफा के इस मैदान में एक पहाड़ी है, इसका नाम मशारुल हराम है। इस पर पहुंचे तो किबला रुख होकर जिक्र और दुआ में मशगूल हो जाएं। एक मकाम वादी मुहस्सिर है, ये मुजदलिफा से मिना जाते हुए रास्ते में आती है। इस मकाम से तेजी से गुजरना जरूरी है। ये वो मकाम है जहां अब्रहा का लश्कर हाथियों समेत अबाबीलों के जरिए अल्लाह ताला ने तबाह किया था। 10 ज़िलहज को आप तरतीब से 4 अहम काम करेंगे, इसे यौम नहर भी कहा जाता है। अगर हाजी मुफरिद है तो उसके जिम्मे 3 काम होंगे क्योंकि इसके जिम्मे कुर्बानी नहीं है। पहला काम जमरा अकबा को कंकरियां मारना, और उस दिन सिर्फ उसी एक बड़े जमरा को कंकरियां मारना है, दूसरे जमरात को नहीं। सूरज तुलु होने से जवाल के वक्त तक कंकरियां मारी जाती हैं। ये अमल वाजिब है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कंकरियां मारते हुए फरमाया था, मुझसे हज के अहकाम सीख लो, कंकरियां मारने का ये वक्त अफजल है। ताहम कोई शख्स जवाले शम्स के बाद हत्ता के रात को भी कंकरियां मारे तो कोई हरज नहीं। कंकरियां मारने का सुन्नत तरीका ये है कि मुंह जमरा अकबा की तरफ, बैतुल्ला बाएं जाने और मीना दाएं जाने हो, फिर अल्लाहु अकबर कहकर दाएं हाथ से एक एक करके 7 कंकरियां मारी जाएं। कोई उज्र हो यानी कमजोरी, बीमारी, बुढ़ापा वगैरह
तो कंकरियां मारने के लिए किसी को अपना नायब बना सकते हैं। उजर की सूरत में औरतों की कंकरियां भी उनके खामिन वगैरह मार सकते हैं। अलबत्ता सही सलामत और ठीक ठाक होने की सूरत में औरत खुद ही रमी करेगी। कंकरियां मारने से पहले तलबिया बंद कर दे। कंकरियां मारने के बाद कुर्बानी करते हैं, लेकिन हज इफराद वालों पर कुर्बानी लाजिम नहीं। अगर कर ले तो अजर सवाब का मुस्तहिक होगा। हज किरान और हज तमत्तो करने वालों पर ये कुर्बानी वाजिब है। कुर्बानी मीना में या मक्के में यानी हुदूद हरम में किसी जगह भी कर सकते हैं। अगर किसी पर दम लाजिम आता है तो वो भी हरम की हुदूद में ही देना होगा। अगर 10 ज़िलहज को कुर्बानी नहीं कर सके तो कुर्बानी के बाकी दिनों में कर सकते हैं। कोई शख्स ताकत के मुताबिक एक से ज़ायद कुर्बानियां करना चाहे तो कर सकता है। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। कुर्बानी का जानवर किसी दूसरे से भी ज़बह करवाया जा सकता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी ऊँट ज़बह फरमाए और कुछ सैयदना अली रजी अल्लाह अन्हु से ज़बह करवाए। हज की कुर्बानी के जानवर की वही शरायत है जो ईद उल अज़हा की कुर्बानी के लिए है। अपने जानवर का गोश्त खुद खाना मसनून है। याद रहे कि हज तमत्तो और किरान करने वाले हर फर्द, खा वो मर्द हो खा औरतें और बच्चे ही क्यों ना हो, उनकी तरफ से एक एक कुर्बानी देना होगी। कुर्बानी के लिए बैंक में रकम जमा करा देना भी मुनासिब है। इसका एहतमाम सऊदी हुकूमत ने कर रखा है और उलमाए कराम ने इसे जायज करार दिया है। कुर्बानी के बाद आप बाल मुंडवाएंगे। मुंडवाने के बजाय कुतरवाना चाहें तो ये भी दुरुस्त है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुंडवाने वालों के लिए 3 मर्तबा रहमत की दुआ फरमाई है, जबकि काटने वालों के लिए 1 मर्तबा, यानी कटवाने से मुंडवाना अफजल है। औरत अपने बालों के अखीर से चंद पोरों के बराबर ही बाल काटेगी। कुर्बानी करने और हजामत करवाने के बाद एहराम उतार दें। अब एहराम की तमाम पाबंदियां खत्म हो गईं, लेकिन बीवी के करीब अब भी जाना मना है। 10 ज़िलहज का आखिरी काम तवाफ ज़ियारत है। इसे तवाफ इफाजा भी कहते हैं। ये तवाफ हज का बड़ा रुकन है। इस तवाफ में एहराम की जरूरत नहीं। हुज्जाज अगर उस रोज तवाफ न कर सके तो बाद में कर सकते हैं। तवाफ ज़ियारत के बाद बीवी भी आपके लिए हलाल है। अगर किसी ने तवाफ ज़ियारत नहीं किया तो बीवी के पास नहीं जा सकता। तवाफ ज़ियारत के बाद अगर आपका हज हज तमत्तो है तो आप सही भी करेंगे। अलबत्ता मुफ्रिद और कारिन के लिए ये सही जरूरी नहीं, इनके लिए पहली सही ही काफी है। ताखीर से पहुंचने की सूरत में अगर सीधा मीना या अरफात में आकर शरीक हुआ था तो उस सूरत में उसने तवाफ कुदूम नहीं किया था, लिहाजा उसे हज की सही तवाफ ज़ियारत के बाद करना होगी। अब तवाफ और सही के बाद हाजी पूरी तरह हलाल हो जाएगा, यानी बीवी भी इसके लिए हलाल हो जाएगी। इसके बाद हाजी मीना वापस आ जाएंगे और 11, 12 और 13 ज़िलहज तीनों दिन तीनों जमरात को कंकरियां मारेंगे। पहले उस जमरे को कंकरियां मारें जो मस्जिद खैफ के करीब है, फिर दूसरे और फिर तीसरे को, दूसरे दिन भी इसी तरतीब से हर एक को 7-7 कंकरियां मारें, ताहम तीसरे दिन जरूरी नहीं। 2 दिन कंकरियां मारकर जो आना चाहें वो वापस आ सकते हैं। अलबत्ता ये जरूरी है कि सूरज गुरूब होने से पहले मीना से निकल आए। अगर वहाँ सूरज गुरूब हो गया तो फिर वहाँ रात गुजारना होगी और तीसरे दिन कंकरियां मारना भी अफजल होगा। ये तीनों दिन अयाम तशरीक कहलाते हैं। ये खाने पीने और अल्लाह का जिक्र करने के दिन है। अपने जानवर की कुर्बानी का गोश्त खाएं और खूब अल्लाह का जिक्र करें। 11 और 12 की रातें मीना में गुजारना वाजिब से निकल भी सकते हैं। 2 या 3 दिन की रमी के बाद अब आपका हज मुकम्मल हो गया, लेकिन मक्का मुकर्रमा से रुखसत से पहले तवाफ वदा करना जरूरी है, यानी अलविदाई तवाफ। रुखसत होने से पहले आखिरी काम यही है। अलबत्ता जो औरत हायजा हो उसके लिए तवाफ वदा जरूरी नहीं, बशर्ते कि वो तवाफ ज़ियारत कर चुकी हो। अब आप हज से फारिग हैं। मोहतरम हजरात, अभी आपने उम्रा और हज के मुख्तसर मसाइल सुन लिए। अब मोहतरम मोहम्मद इकबाल साहब आपको तफसीलन तवाफ और सही के अहकाम बताएंगे। अब मैं आपको पहले तवाफ का तरीका बताता हूँ। पहला तवाफ तवाफ कुदूम कहलाता है। इसके मानी आने का तवाफ यानी इब्तिदाई तवाफ के हैं।
हाजी हज इफ़राद करने वाला हो या किरान या तमत्तो, सब खाना काबा पहुंचने पर पहले तवाफ ही करते हैं। किसी फर्ज नमाज का वक्त हो तो पहले बाजमात नमाज अदा कर ले, अगर फर्ज नमाज का वक्त नहीं है तो तवाफ शुरू कर दे। ये तवाफ मसनून है, फर्ज या वाजिब नहीं है। अगर कोई शख्स ताखीर से पहुंचता है यानी 8 या 9 जुलहज को, तो वो सीधा मिना जाएगा यानी तवाफ कुदूम नहीं करेगा। तवाफ कैसे शुरू किया जाए सुन। तवाफ की इब्तिदा हजरे अस्वद को बोसा देने या हाथ लगाने या हाथ से इशारा करने से की जाए। हजरे अस्वद के बारे में तो आप जानते ही होंगे, स्याह रंग का पत्थर खाना काबा में नस्ब है। ये पत्थर जन्नत से आया था और शुरू में सफेद रंग का था। इसे चूमने से गुनाह मुआफ हो जाते हैं। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरे अस्वद सफेद था, इसे बनी आदम की खताओं ने काला कर दिया। तवाफ शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह वल्लाहु अकबर पढ़ ले। पहले हजरे अस्वद को बोसा दे, रश की वजह से बोसा न दे सके तो हाथ से छू ले और हाथ को बोसा दे। हाथ भी न लगा सके तो उस लकीर पर खड़े खड़े दाई हथेली उसकी जानिब करके इशारा कर दे। इशारा करते ही तवाफ शुरू कर दे, लकीर पर खड़े न रहे। बोसा देने या हाथ से छूने के लिए धक्कम बेल करना मुनासिब नहीं। आसानी से ऐसा कर सके तो कर ले। एक तवाफ 7 चक्करों पर मुश्तमिल है। तवाफ कुदूम के पहले 3 चक्करों में रमल करना चाहिए। रमल का मतलब ये है कि आहिस्ता आहिस्ता कंधे हिलाकर छोटे छोटे कदमों से कदरे तेज तेज चले। इसी तरह तवाफ कुदूम में इस्तिबा भी किया जाएगा। तवाफ के दौरान जब भी खाना काबा के चौथे कोने पर पहुंचे तो उसको हाथ से छुएं। इस कोने को रुकने यमानी कहते हैं। अगर भीड़ की वजह से न छू सके तो छुए बगैर गुजर जाएं और कुछ भी न पढ़ें। रुकने यमानी से लेकर हजरे अस्वद तक ये कलिमात पढ़ें। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार। ऐ हमारे रब, हमें दुनिया में भी और आखिरत में भी भलाई अता फरमा और हमें जहन्नम के आजाब से बचा। ये भी ख्याल रहे कि 7 चक्कर हतीम के बाहर से लगाए, इसलिए कि हतीम खाना काबा का हिस्सा है। हतीम के अंदर से नहीं गुजरना चाहिए। ये बैतुल्लाह का वो हिस्सा है जिस पर छत नहीं है। तवाफ के हर चक्कर पर हजरे अस्वद का इस्तेलाम किया जाएगा। तवाफ की दुआ के साथ साथ दरूद शरीफ भी पढ़ते रहें, इसलिए कि दरूद शरीफ अफजल इबादत है। तवाफ के दौरान दुआ के अंदाज में हाथ न उठाएं, न नमाज की तरह हाथ बांधें। तवाफ कुदूम खत्म करके कंधा ढांक लें। नमाज के दौरान भी दोनों कंधे ढके हुए होने चाहिए। पहले तो ये मालूम होना चाहिए कि कंधा तवाफ कुदूम शुरू करते हुए नंगा करना चाहिए। दूसरा ये कि नमाज में हरगिज कंधा नंगा नहीं होना चाहिए, बल्कि इस कदर एहतियात की जरूरत है कि तवाफ कुदूम के दरमियान भी अगर कंधा नंगा हो और फर्ज नमाज का वक्त हो जाए तो नमाज के लिए कंधा ढांप ले और नमाज से फारिग होकर दोबारा दायां कंधा नंगा करके तवाफ कुदूम मुकम्मल करें। हजरे अस्वद और काबा के दरवाजे के दरमियान 1.5 गज के करीब बैतुल्लाह शरीफ की दीवार का जो हिस्सा है ये मुल्तजिम कहलाता है। तवाफ के बाद मुल्तजिम से लिपट कर दुआ मांगना मुस्तहब है। ये दुआ कबूल होने का मकाम है। इस मकाम से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह लिपट जाते थे जिस तरह बच्चा माँ के सीने से लिपट जाता है। तवाफ से फारिग होकर मौका मिले तो इसे लिपट जाए, अपना सर सीना पेट इससे लगा दे। दोनों हाथों को सीधा ऊपर उठाकर लंबा फैलाकर इससे लगा दे और अपना मुंह या रुखसार इस पर रखें और खूब रो रो कर दुआएं मांगे, जो दिल में आए मांगे। लेकिन याद रहे, जुल्म और कतारहमी की दुआ न करें।
तवाफ के बाद मकाम इब्राहिम को बैतुल्लाह और अपने दरमियान रखकर दो रकत नमाज अदा करें। ये तवाफ की नमाज है। तवाफ की दो रकत में से पहली रकत में सूरह फातिहा पढ़ने के बाद सूरतुल काफिरून और दूसरी रकात में सूरतुल फातिहा के बाद सूरह इखलास पढ़ना मसनून है। आप जब भी तवाफ करें हर तवाफ के बाद ये दो रकात अदा करें। हज और उम्रे के तवाफ के अलावा भी हम नफली तवाफ करेंगे। जितने ज्यादा से ज्यादा तवाफ हम कर सकें बेहतर है, इसलिए कि ये ऐसी इबादत है जो अपने वतन में आपको मुयस्सर नहीं, लिहाजा इनके अलावा हम जितने तवाफ करेंगे वो नफली होंगे। मकामे इब्राहिम पर दो रकत पढ़कर आप जमजम के कुएं पर चले जाएं और जमजम पिएं, सैर होकर पिएं, कुछ पानी सर पर भी डालें, इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा ही किया था। अब बारी आती है सही की, सफा और मरवा की सही करना। सफा और मरवा दो पहाड़ियां हैं। मस्जिद हराम की तौसी के बाद अब ये मस्जिद हराम में शामिल हैं। ये दोनों अल्लाह ताला की निशानियों में से हैं। इन दोनों के दरमियान सात चक्कर लगाने से एक सही पूरी होती है। सही उमरा और हज का रुकन है, यानी अगर आपने सही नहीं की तो हज और उमरा अदा नहीं होंगे। बैतुल्लाह का तवाफ मुकम्मल करके दो रकत पढ़ने और जमजम पीने के बाद जब सफा और मरवा की तरफ जाने लगे तो हजरे अस्वद का इस्तेलाम कर लें। सफा पहाड़ी की तरफ बाबे सफा से जाना मसनून है। सफा के करीब आते हुए ये कलिमात पढ़ें। إن الصفا والمروة من شعائر الله أبدأ بما بدأ الله به बेशक صفا और मरवा अल्लाह की निशानियों में से हैं। मैं उससे इब्तिदा करता हूँ जिससे अल्लाह ने पहले जिक्र किया। अब आप सफा पर इतना चढ़ें कि बैतुल्लाह नजर आ जाए। इसके बाद बैतुल्लाह की तरफ मुतवज्जो होकर तीन मर्तबा अल्लाह अकबर कहें, फिर तीन मर्तबा ला इलाहा इल्लल्लाह कहें, फिर ये कलिमात तीन बार पढ़ें। ला इलाहा इल्लल्लाह वहदा ला शरीक लह लहुल मुल्क व लहुल हम्द وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں وہ یکتا و یگانا ہے کوئی اس کا شریک نہیں اسی کی بادشاہت ہے اور سب تعریف اللہ ہی کے لیے ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो यकता और यगाना है। उसने अपने वादे यानी मक्के की फतह के वादे को पूरा कर दिया और अपने बंदे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद फरमाई और तने तनहा काफिरों के लश्करों को शिकस्त दी। इसके बाद अल्लाह ताला से अपने लिए और मुतल्लिकीन के लिए खूब दुआ करें। इसके बाद सही शुरू कर दें। दाएं रास्ते से मरवा की तरफ रवाना हों और जब सब्ज रंग के सुतूनों के पास पहुंचे तो हल्के अंदाज में दौड़ना शुरू कर दें। जो बीमार हों, बूढ़े हों, उनके लिए सब्ज सुतूनों के दरमियान ना दौड़ने में कोई हर्ज नहीं। औरतों के लिए सब्ज सुतूनों के दरमियान दौड़ना मना है, वो आम रफ्तार से ही सही करें। हर चक्कर में खूब एहतमाम के साथ जिक्र करते रहे, दुआ मांगते रहे। इस तरह चलते चलते आप मरवा पर पहुंच जाएंगे। मरवा पहुंचकर किबला रुख होकर जो दुआ सफा में की थी वही दुआ तीन बार यहाँ भी करें। वाजे रहे कि ये दुआ हर चक्कर में करनी जरूरी है, यानी सफा में भी और मरवा में भी। दुआ में गिड़गिड़ाएं और खूब रिक्कत आमेज अंदाज इख्तियार करें। ये अंदाज अल्लाह ताला को बेहद पसंद है। इसके बाद यहाँ से फिर सफा की तरफ चलें। जब मरवा से सफा की तरफ चलते हुए फिर सब्ज सुतून आए तो दरमियानी चाल से दौड़ें। मतलब ये कि हर चक्कर में इस तरफ से भी और उस तरफ से भी सब्ज सुतूनों के दरमियान वाली जगह दौड़कर अबूर करें। सफा से मरवा तक एक चक्कर पूरा होता है और मरवा से सफा तक दूसरा चक्कर। इस तरह सातवां चक्कर मरवा पर खत्म होगा। हैज और निफास वाली औरत का सही करना जायज नहीं,
सही के लिए वुजू शर्त नहीं, ताहम बावुजू सही करना बेहतर है। दौरान सही वुजू टूट जाए तो दोबारा वुजू करने की जरूरत नहीं। आप सही कर रहे हैं और जमात खड़ी हो जाए तो सही छोड़ दें। नमाज से फारिग होकर सही वहीं से शुरू कर लें जहां से आपने छोड़ी थी। لبيك اللهم لبيك.